नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। तो एनटीपीसी टाइपिंग का एग्ज़ाम सेंटर आ गया है, सिटी इंटीमेशन आ गया है। तो वही मैं अपना खोलने जा रहा हूँ। तो ये जो लिंक है इसका मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जिसने भी नहीं चेक किया वो यहाँ से कर सकता है। ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर। तो अभी मैंने सिटी इंटीमेशन खोल लिया। इसमें सिटी इंटीमेशन आया है, एडमिट कार्ड कुछ दिन पहले आता है, अभी सिटी इंटीमेशन आता है। ठीक है, 10 दिन पहले सिटी इंटीमेशन और लगभग 4 या 5 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड। तो मेरा सेंटर पड़ा है बरेली में। शिफ्ट है मेरी 12 अगस्त को, तो सभी का है 3 में। 1:30 से 2:30 है गेट ओपनिंग टाइम, और गेट बंद हो जाएगा 2:30 बजे से 3 बजे से चालू होगा। ठीक है, आपका कहाँ सेंटर पड़ा है ये बताएं। और वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं बता दूं कि मैं अभी हमारे चैनल पे टाइपिंग बूस्टर सीरीज़ चल रही है, जिससे आप अभी जितनी भी आपकी स्पीड या एक्यूरेसी है इससे आप इंक्रीज़ हो जाएगी। बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको। आपको करना है बस चैनल पे जाना है और प्लेलिस्ट पे जाना है। आप जो भी प्रैक्टिस कर रहे हैं वो करते रहें, लेकिन ये कुछ फॉलो करेंगे टिप्स तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, एनटीपीसी टाइपिंग टिप्स नाम से नमस्कार दोस्तों। इस पे 2 वीडियोज़ अभी मैंने डाली हैं। जैसे पहली वीडियो है वर्चुअल टाइपिंग की। अब हर समय आप टाइप तो कर नहीं रहो, तो हवे में टाइप करो। जब टाइप नहीं कर रहे हो, कहीं बैठे हो, किसी का भी नाम दिख गया, कहीं जा रहे हो बाहर, तो वो टाइपिंग करो। तो इससे सबकॉन्शियस माइंड आपका पोजीशन लेता रहेगा टाइपिंग का। ठीक है, तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में एक बार चला जाएगा, तो जब आप टाइप करोगे तो आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा। और अ, दोनों वीडियोज़ आपको देखनी चाहिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, और हो सकता है कि कुछ आपको लगे कि यार ये तो लंबी हो गई, तो आप डबल स्पीड करके देख लो। लेकिन इसमें जो जो कुछ बताया आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और कुछ टिप्स अभी मैं वीडियो डालूँगा 2-3 दिन में, वो वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी। जैसे एग्ज़ाम हॉल का माहौल कैसा रहता है, उसके अकॉर्डिंग टाइपिंग साउंड से करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। और जितना जैसे एक लाइन में टाइप कर रहे हैं तो अगली लाइन में पता चला रो भटक गए, तो इस तरह के दो पाँच पाँच टिप्स और हैं। तो 2-3-4 वीडियो में बता दूंगा, और 5-5 6-6 मिनट की होंगी। ये शुरुआत की थी इसलिए लंबी थी, बाकी डबल स्पीड करके आप देख सकते हैं। इससे आपको फ़ायदा बहुत होगा। अब बाकी अपनी प्रैक्टिस करते रहिए, और ये टिप्स अपने प्रैक्टिस में इम्प्लीमेंट करिए। ज़्यादा चेंज नहीं आएगा कि आप सोचें कि मैं 10 दिन पहले कुछ चेंज नहीं करना चाहता। तो ये चेंज नहीं, ये बूस्ट करेगा आपकी टाइपिंग। ठीक है, एक्यूरेसी हो चाहे स्पीड हो। अब बाकी कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, और आप चैनल पे विज़िट ज़रूर करें, देखें, फॉलो करें वीडियोस। जैसा भी लगे कमेंट सेक्शन में बताएं। ठीक है, धन्यवाद।